मेरे पास पैसा नहीं है तो बुढ़वा को इस तरह गुब्बारा फुला कर दे देती हूँ। अब इसके ऊपर फूल लगा देती हूँ। अब बुढ़वा को जाकर दे देती हूँ। बुढ़वा ये देखो तुम्हारे लिए गिफ्ट लाई हूँ। अरे मैं इसे सूंघ कर देखता हूँ। अरे इसमें से तो बदबू आ रही है। अरे बुढ़वा ज्यादा मत बोल, चुपचाप इसे रख ले। अरे मुझे बुढ़िया के लिए गिफ्ट बनाना पड़ेगा। सबसे पहले कार्ड को लेकर उसके ऊपर डिजाइन बना देता हूँ। अब इसे काट देता हूँ। बुढ़िया के लिए ऐसा गिफ्ट बना दूंगा बुढ़िया देखकर हैरान हो जाएगी। अब बातें कम, जल्दी से हाथ चलाना पड़ेगा। अरे अंकल आप इतना मेहनत करते हो, ये लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करते हैं। अरे छोटी ऐसा बात नहीं है, ये लोग वीडियो को लाइक भी करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। अरे ये बनकर तैयार है बुढ़िया, ये देखो तुम्हारे लिए क्या बनाया हूँ। अरे ये तो बहुत बढ़िया है।